ये बदमाश पाइथन हमेशा पक्षियों के अंडे चुरा के खा जाता था। उसी जंगल में एक चालाक तोता अपने अंडों के साथ घोंसले में रहता था। एक दिन तोता जब खाना ढूंढने गया, तभी वह बदमाश पाइथन आके तोता के सारे अंडे खा जाता है। फिर तोता जब आके देखता है तो गुस्से से पागल हो जाता है। फिर तोता बाजार जाता है और कुछ अंडे खरीद के लेके आता है और अंडों में जहरीला केमिकल मिला देता है। फिर तोता चुप के दूरबीन से देखने लगता है। फिर से वह बदमाश पाइथन जब अंडा खाता है तो वह वहीं पे तड़प तड़प के मर जाता है। फिर तोता रोने लगता है क्योंकि आप लोगों ने अभी तक लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।